आज ना हम एक बाइक का टायर चेंज करना है और उसमें खतरनाक चीज़ लगी हुई है। तो मैं दिखाऊँ क्या लगा हुआ है। इसमें लगा हुआ है बसूका लगी हुई है, बसूका लगी हुई है। तो बसूका दिखाता हूँ मैं। तो अब देखो, तो ये बाइक है हंटर 350 और इसमें लगा हुआ है ये, देख रहे हो, बसूका। इसमें आवाज़ सुनाऊंगी आपको अभी, इसकी लाउडनेस क्या है। बैक फायर भी मारती है भाई, बैक फायर मारती है। तो इसमें लगा हुआ है ये बसूका बड़ी वाली, इसको कहते हैं डॉल्फिन। तो ये एक्सपेरिमेंट है एक भाई का हमारे, जिनको बाइक पता है उनको पता होगा किसकी बाइक है। तो ये एक्सपेरिमेंट है और सक्सेसफुल रहा है। बहुत अच्छी आवाज़ है इसकी और कोई आफ्टर मार्केट वैसा वाला नहीं है, लोकल वाला नहीं है। तो अभी इतना ही। अभी इसमें टायर डलेगा, हम इसमें टायर डाल रहे हैं। हम इसमें टायर डाल रहे हैं ज़्यादा 150 सेक्शन। इसमें 140 आता है, हम 150 सेक्शन डालते हैं। और हमारे भाई आगे ना साथ भाई, ये टायर चेंज करेंगे इसका। चलो चेंज करवाते हैं फिर दिखा देते हैं। ये टायर रिम हो गया है बाहर और इस टायर की हालत देखो, देख रहे हो, पूरा ख़त्म कर दिया। तो ये टायर डल रहा है, इसमें डला हुआ था पहले MRF और अब डलेगा इसमें वो वाला टायर डनलप का। टायर निकल चुका है, अब नए टायर में ग्रीसिंग हो रही है। ये आराम से पहुंच चुका है, बैठ जाए। देखो बिल्कुल चमक रहा है एकदम से, क्योंकि पहला टायर है इसका। अब बाइक हवा में झूल रही है पीछे। ये अपना टायर सेट होते हुए इसमें 140 सेक्शन लगा हुआ है, ये देखो, और 150 डल रहा है उस साइड में कॉर्नर पे। फिट हो गया टायर, इसमें सीट टायर लग रहा है। तो गाइस, आपको इस बाइक पे और भी वीडियोस चाहिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दो और वीडियो को लाइक कर दो। तो इस बाइक पे और भी वीडियोस आएंगी। और इस वाली वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। टाटा बाय बाय, टेक केयर।